وسادته وعلماء شريعته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا إمام الأنبياء والمرسلين. اللہ تبارک و تعالی دی حمد و ثنا حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ عالی شان دے اندر محبت بھرا ہدیہ درود و سلام پیش کرن تو بعد اج دی یہ تقریب سعید بزم مسعود محفل زی قدس مجلس زی شرف آقا کل دانائے سبل ختم رسول سہارۂ میزان و پل مالک ملک خدا موتی جملہ عطا آفتاب خدا احمد مجتبیٰ حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے میلاد شریف کے حوالے نال انعقاد پذیر دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس محبت بھری بزم اپنی بارگاہ عالی شان دے اندر پذیرائی دے اعزاز دے نال نوازے. بلا تمہید اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کلام پاک قرآن کریم فرقان حمید برہان رشید کے اندر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا تذکرہ جا بجا مختلف انداز دے وچ فرمایا. فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، البتہ تحقیق میں نے مومنہ دے اتے احسان کیتا. اذ بعث فیہم رسولا، جس وقت میں نے مومنہ دے اندر عظمت والا رسول جلوہ گر کیتا. یہ عظمت والا رسول اساں ترجمہ کیتا، جبکہ قرآن شریف دی آیت دے وچ تا جڑا لفظ آیا پی ہے وہ آیا پی ہے رسولا، صرف رسول دا لفظ آیا پی. ترجمہ تعین کرنا چاہیے ہے کہ جس وقت اللہ نے رسول بھیجا. یہ ترجمے نال انصاف دا تقاضا ہو سی، وعدہ گھاٹا ترجمے سے نہیں کری دا. جس وقت اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجا تے پھر اللہ نے مومنہ تے احسان کیتا، جبکہ اساں ترجمہ کر رہے ہیں عظمت والا رسول بھیجا. یہ عظمت والا معنی اساں کتو اخذ کیتا ہے، کتو بڑا ہے. رسول نکرا بھی ہے منون بھی ہے، ادو تے دو زبرا ہے رسول لن لام دو زبر لن ان بن ان بن ان بن ادو زبرا زیری پیش. یہ جڑیاں دو زبراں زیری پیش ہیں انہاں نوں آدن تنوین، یہ عظمت دے اتے دلالت کرے ہیں زبراں زیری پیش. اس واسطے رسولاں دو زبراں اتے آئیں کھڑیاں. اس دا معنی اے وے کہ جڑا رسول آ رہا ہے وہ عظمت والا بھی ہو سی، عزت والا بھی ہو سی، شرافت والا بھی ہو سی، قسمت والا بھی ہو سی، عصمت والا بھی ہو سی، نسبت والا بھی ہو سی. یاد رکھو کہ کوئی بھی خوشی ہے جڑی شریعت دے اصولاں دے مخالف مناقض معارض نہ ہوئے، جڑی خوشی بھی ہے وہ خوشی کرنا چاہیے.
ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਅਸੂਲਾਂ ਦੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਹੋਵੇ, ਟਕਰਾ ਵਣੀ, ਉਹ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰਨਾ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਮਨਾ ਹੈ, ਗਲਤ ਹੈ, ਹਰਾਮ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜੀ ਮੁਨਾਕਿਜ਼ ਹੋਈ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ, ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਨਾ ਹੋਈ ਉਹ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰਨਾ ਜਾਇਜ਼। ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਹੈ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਔਫ, ਉਸਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ। ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਇਨ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਨਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿ ਕਾਫ਼ੀ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਥੀਂਦੇ ਹਨ, ਬੜੀ ਬਾਰਾਤ ਬਣ ਵੈਂਦੀ ਆਈ ਅਤੇ ਬੱਚੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੈਂਦੀ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਹੁੰਦੀ, ਬਲਕਿ ਉਹ ਸ਼ਾਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆਈ ਸਾਦੀ, ਸਾਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਔਫ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ, ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਗੀਆਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨਾਲ ਵਾਹ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀ ਉਸ ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ। ਇੱਕ ਕਤਰਾ ਸਾਲਨ ਦਾ ਅੱਗੇ ਕਮੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਾਮਨ 'ਤੇ ਗਿਰਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਔਫ ਨੇ ਆਖਿਆ ਚਲੋ ਇਸਨੂੰ ਧੋ ਗਿਨ ਸੂ, ਵੇਲੇ ਵੈਸੂ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਈ ਧੋਵਣ, ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ, ਆਪ ਸੱਲ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ 'ਚ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਔਫ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਆਪ ਨੇ ਤਬੱਸਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਉਸ ਸਾਲਾਂ ਨਾਲ ਦਾਗ ਦਿਰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਐ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਔਫ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਜਹਾਦ ਉੱਤੇ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀਏ? ਅੰਦਾਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਪੁੱਛਣ ਦੇ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਬੜੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਨਾ, ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਵਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਖੈਰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮੁਹੱਬਤ ਬਾਰੇ ਜੁਮਲੇ ਹੁੰਦੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਔਫ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਤਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜਿਤਨਾ ਤੁਸਾਂ ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਭਰਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਅਪਣਾਇਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਹੋ ਗਈ। ਇਹ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀਏ, ਦਾਗ ਇੱਥੇ ਗਿਰਾ ਸਾਲਨ ਦਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਭੁੱਲ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਉਹ ਸਾਥੀਆਂ ਨਾਲ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀਏ ਜਿਹੜੀ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦਾਵਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਅਤੇ ਵਲੀਮਾ ਕਰੇ ਕਾਲੇ ਜਾਂ ਪਰਸੋਂ, ਅਤੇ ਤੈਂ ਸਾਨੂੰ ਅਗਰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਵਲੀਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇ ਸੂ। ਵਲੀਮਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ? ਵਲੀਮਾ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਖਾਣਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਵਲੀਮਾ ਕਰੇ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਆਸਾਂ। ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਬਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਜਣਾ ਅਤੇ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਣਾ ਮਨ ਹੋਵਿਆ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਵਲੀਮਾ ਕਰੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਸਾਂ? ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਸਿਰਫ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਬਲਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣ ਕੇ ਸ਼ਰੀਕ ਵੀ ਹੋਏ। ਖੁਸ਼ੀ ਜਾਇਜ਼, ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਅਸੂਲਾਂ ਦੇ ਮੁਨਾਕਿਜ਼, ਮੁਖਾਲਿਫ, ਮੁਆਰਿਸ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਤਾਂ ਆਖੇ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜੰਮਣੇ ਦੀ, ਪੈਦਾਇਸ਼ ਦੀ, ਵਿਲਾਦਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ? ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਵਿਲਾਦਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ। ਅਤੇ ਦਲੀਲ ਤੁਸਾਂ ਕਿਸਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ? ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ, ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ। ਦਾਵਾ ਕੁਛ ਹੋਰ ਅਤੇ ਦਲੀਲ ਕੁਛ ਹੋਰ, ਸਵਾਲ ਚੰਨਾ ਅਤੇ ਜਵਾਬ ਗੰਦੂ। ਇਹ ਮਸਲਾ ਕੀ ਹੋਵੇ ਜੀ? ਦਾਵਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ ਕਿ ਵਿਲਾਦਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਮਹਿਫਿਲ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਅਤੇ ਦਲੀਲ ਕੀ ਹੋਵੇ? ਹਜ਼ੂਰ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਸਲਾ। ਚਲੋ ਅੱਛਾ, ਉਹ ਮਸਲਾ ਇਹ ਵੀ ਹਰ ਖੁਸ਼ੀ ਜਾਇਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਮੁਖਾਲਿਫ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਦਲੀਲ ਹੈ। ਚਲੋ ਵਿਲਾਦਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ, ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਾਰਾਨ ਦੀ ਚੋਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਨਬੂਅਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਫਰਮਾ ਗਏ, ਇਹ ਹਾਦੀ ਲਾ ਨਬੀ ਆਬਾਦੀ, ਮੈਥੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਨਬੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਹੋ ਸੀ ਵੀ ਸਹੀ ਤਾਂ ਸੱਚਾ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਆਪ ਨੇ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਬੂਅਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਤਾ, ਨਬੂਅਤ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਹੈ, ਐਲਾਨ ਬਾਅਦ ਕੀਤਾ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਦੀ ਉਮਰ ਮੁਬਾਰਕ 40 ਸਾਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਘਰ ਵੰਜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਘਰ ਵੰਜ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ? ਬਾਜ਼ ਔਕਾਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੁਝ ਐਸੇ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਘਰ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਮੁਖਤਲਿਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੰਦੇ ਦੀ, ਅੰਦਰ ਦੀ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਦੀ। ਬਾਹਰ ਐਲਾਨ ਹੋਇਆ ਨਬੂਅਤ ਦਾ,
घर अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब तो पहले ऐलान नबूवत तो बाद घर आके सब तो पहले केड़ा काम कीता है वो भी सुन लो। घर आके सब तो पहले अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीका फरमाया है, अपना अपना अकीका। ये अकीका केड़ी शय है? अकीका की तारीफ के वे अकीका बच्चे की पैदाइश की खुशी दे विच जानवर ज़बह करना, ये हुजूर ने अकीका किया अपना, दो जानवर ज़बह किए। आपने फरमाया अकीका किया करो अपने बच्चों का, इस वास्ते कि जिस बच्चे का अकीका हो बने, हुजूर ने फरमाया वड्डे ला अल्लाह ताला उस बच्चे को वड्डियां मुसीबतों के कोलों महफूज कर देंगे। अगर पहले नहीं भी किया तो हूँ ताकत है, तो फरमाया कि कहले भी वो कर सकते हैं। पहले हकीका वाज अकीका वाजिब हूँ आई हूँ सुन्नत हो अभी को में इब्राहिम हूँ कुरबानी वाजिब हो गई तो अकीका मसनून सुन्नत हो गया। अच्छा हूँ हजूर ने अपना अकीका की थे, अकीका के वे बच्चे की खुशी के जानवर का ज़बह करना। हजूर के फरमाते पेन फरमाते पेन बई अपने बच्चों का अकीका किया करो। अकीके का माना के वे अकीके की सादी गई ते वाजे ते खुलम खुला अक तारीफ असा यह समझिए भाई बच्चा पैदा थींदा है तो उस बच्चे की खुशी दे विच जानवर का ज़बह करना। आगे जी बच्ची दे विच जानवर का ज़बह थींदा है, बच्ची की खुशी होंदी है निस्बतन बेटे की खुशी ज्यादा होंदी है ते बेटी की थोड़ी होंदी है निस्बतन। बेटी दे वास्ते शरीयत ने एक जानवर रखा है ते बेटे आस्ते दूर रखे, ये फर्क क्यों है? ये फर्क क्यों है? ले जाकर मिसलु हज़ल उनसयन, ये फर्क क्यों रखा गया है? इस आस्ते बेटी दी खुशी थोड़ी जानवर है, बेटे दी खुशी चौकी जानवर ही। तो वक्त अल्लाह ताला ने फरमाया कि तू ज़बह कर। हुजूर ने फरमाया कि बेटे दी विलादत दी खुशी करनी है, नहीं भावें उन्हाला होवे भावें सियाला होवे भावें विचवी होवे भावें बाला होवे भावें बच्चा सफेद होवे ते भावें काला होवे, अकीका करके बच्चे दी विलादत दी खुशी कराए। हुण मैं ये पुछदा भाई उमती दा बच्चा होवे उमती दा बेटा होवे उमती दा बेटा पैदा थीवे ते हुक्म अल्लाह दे नबी फरमावन पए कि तू अपने बेटे दी विलादत दी खुशी जरूर करे। उमती दा बेटा पैदा थीवे ते उसकी खुशी फरमाया गया कि कराए, ते अगर खुद नबी पैदा थी वे खुद नबी की विलादत थी वे वत क्यों मनाए? असर साझे एक होर गल सुना है भी सिर्फ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी, सिर्फ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी महदूद उन्हें तक नहीं। अकसम का मसला यह सुना है हदीस से जो साबित है हर बच्चे की विलादत की खुशी करना जायज है। जिथे कोई बच्चा पैदा थी दे साल तो बाद उसकी करो खुशी कर सकते हो बतौर सत मैं वो पहले आख दिता मुआरज ना हो ऐसी खुशी ना हो जी शरीयत के मुखालिफ हो जायज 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 बायस सवाब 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 बायस निजात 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 अल्लाह के कुर्ब का जरिए आजम है महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उत्ते सुन्नत उत्ते अमल पैरा होवण दा बहुत बड़ा क्या जी जरिया है बेटे दी विलादत दी खुशी करना। याद रखो भी जिन्हें आम बच्चा दी खुशी मन्हा नहीं तो आमना दा लाल मुतलिब दा दुर्रे यतीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर पैदा थी वे उदी क्यों मना हो सकती है? दो दलील आ गई ने हुण तीसरी सुन लो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कित्थे दावत दे उत्ते गए दस्तरखान दे उत्ते उन्हें कोई चीज पेश कीती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन करोज़ है सुवार आले दी सुवार दा दिन आई उन्हें दस्तरखान पे गुलामान ने पेश की थी, आपने फरमाया नहीं मैं तो नहीं खाऊंगी। खजूर आई कोई लाची का दुध आई कोई जैतून का तेल आई ये अरब दियाँ गजाम हैं आज भी पेश उन्हें, आपने फरमाया नहीं मन तो रोज़ है। उस अर्ज की थी हजरत पिछली सुवार नु भी थोन रोज़ आई भी एक साहब ही बैठे उसका ये तो मैं नहीं पता है कि उस तो पिछली सुवार नु भी
हजूर अलैहि सलाम नु रोज आए जेड़ा आप दे नाल वद्दा आई से आप उसे कहा मैं तू पूछो पिछू जितनिया सवारा गुजर गई हर सवार दे रोज आई। हजूर ने फरमाया हुण तुसा बस करो मैं तू खुद आप तू पूछो पिछलियां जड़िया गुजर गई वो तो गुजर गई जड़िया हूँ अगलिया आसे उन्हां दी रोज हो सी इहदी की वजह। हजूर ने फरमाया फी है बुलित तो अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू जवामे उल कलम अता कीते हैं। जवामे उल कलम का माना है भाई गुफ्तगू थोड़ी ते मुइम्मा वड्डा हल कर छोड़ना गुफ्तगू थोड़ी दू लफ्जां दे विच मसला हल दू लफ्जां दे विच मसला हल। चलो गल तो इवें हो सी भाई लेकिन इहदे उत्ते मैं थोने गल सुना छोड़ा। शेक्सपियर आई शेक्सपियर वह चढ़ा बैठा है घोड़े के उत्ते एक बंदा दरिया के नालों गुजरा वह शेक्सपियर वो नाल एक बंदा दरिया की कंधी से खड़ा है उस कह जी असं सुने भाई तुम कोई हिकमत शिकमत ही करें दे उन्हें कहा मैं करता था एक मछली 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 एक केड़े महीने 12 महीने जो इनको जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून वगैरह दिसंबर तक 12 महीने ने 12 महीने जो केड़े महीने च खावनी चाहिए है तो केड़े च नहीं खावनी चाहिए। घोड़ा उसका तैयार है रिकाब पैर गती बैठा है लगाम पकड़ी बैठा है उस आखिया हूँ मैं किए तफसील इस दसावा भी फिलाने खावे तो फिलाने नहीं तो फिलाने खैर उल कलाम है माँ कला बदला दू लफ्ज के मसला हल हूँ उसके आख्या उस आख्या गल ए जेड़े महीने के रे आवे ना रे खावे जेड़े महीने च रे ना आवे न खावे घोड़ा उस चला रखा जनवरी रेहे खावे फरवरी रेहे खावे मार्च रेहे खावे अप्रैल रेहे खावे अगू केड़ा महीना है मई गर्मियों का महीना है ना रेहे नहीं खावनी जून रे कोनी नहीं खावनी जुलाई रे कोनी नहीं खावनी है जी अगस्त रे कोनी नहीं खावनी वक्त सितंबर रे आ गई है बहुत मछली खा सकते हो अगस्त अक्तूबर वत रे खा सकते हो नवंबर हूँ शुरू है खा सकते हैं सर्दियाँ दसंबर रे है खा सकते हैं उद देख दू लफ शेक्सपियर जब रे आ वही खा छोड़े रे ना आवे वत न खावे वत क्या जो ठीक ना उस तब मुताबिक तो मकसद गल कर कुछ यह गल् होनियन जड़िया मुख्तसार होनियन लेकिन उस मुहिमा वा सारा हल होंगे। हजूर ने फरमाया फी है वुलित तो एडू लफ्ज ने फी है वुलित तो दो लफ्ज ने समझाए दो लफ्ज ने दो आपने फरमाया मैं सवार आई क्यों रोजा रखदा ते रखसा इस वास्ते कि इस सोमवार के दिन नू मेरी पैदाइश हुई है कई मरतबा तुसा अगे ये रिवायत यकीनन उलमा खुतबा को सुनी हुई हो सी बे हजूर की विलादत सुमार हुई है पीर दे दिन जहाना द पीर आ गया रोज़ आप सुमार रखते हैं लेकिन इतू मैं ये साबित करना चाहता हाँ बी हजूर ने रोज़ा रखे सुमार आले दी रोज़ा रखना गम की दलील नहीं होंदा रोज़ा रखना खुशी की अलामत होंदा है उसकी मिसाल ही समझो बी जेड़े दी कहना कोई छोटा बच्चा नवे सिरों रोजा रखना शुरू करे नवे सिरों उसकी सारे घर वाले को खुशी होंगी है गुरबत के बायस इफ्तारी के दस्तरखान खाली होंगे लेकिन जेड़े दी बच्चा या बच्ची नवे सिरों रोजा रखना शुरू करे उसकी भावें जो भी हो दस्तरखान दोते इफ्तारी के वक्त वह शयां भी घिन आते हैं जड़ियाँ अगे कोई नहीं होंगे क्यों वजह के वे दसेंदे भी हैं लोगों अज बच्चे रोजा रखा अज सारी बच्ची रोजा रखे तो मालूम है रोजा रखना गम की अलामत नहीं होंगे खुशी की अलामत होंगे। हजूर ने फरमाया फी है बोले तो सवार अलडी मैं पैदा थिया इस वास्ते मैं रोजा रखदा रोजा रखना गम नहीं रोजा रखना खुशी है मैं आख सकता ही हजूर ने फरमाया इस वास्ते मैं रोजा रख के खुशी करदा जो मैं सवार अलडी पैदा होया महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का प्रोग्राम साल तो बाद रबीउल अव्वल का महीना आवे असा एक प्रोग्राम खुशी दे विच कराऊं साल तू बाद ते तू आखे मन्ना है ते नजायज़ है ते शिर्क है ते बिदअत है देख अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हदीस दी खबर गिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता हर सवार नु रोजा रख के खुशी दा इजहार फरमा दे इदे साल तू बाद खुशी थींदी पई है उडे हर सवार नु खुशी थींदी पई है हर सवार नु खुशी थींदी पई है तो मालूम होया बे खुशी करना मन्ना ते नजायज़ कोने नी। अच्छा एक और गल भी है ये रोले ते झगड़े एक अद्दा दे शुरू थे मैं हक दूते हाँ
नहीं मैं हक दो ते हाँ, नहीं नहीं मैं हक दो ते हाँ। कोई फिरका की आद है, कोई जमात की आदि, ये धंधे ये पसारे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये ले मुख्तलिफ जमातां ते फिरकां दे विच लोग बट वंजन, वो फितने दा दौर है। आपने फरमाया, हुजूर अलैहि सलाम ने फरमाया कुरबे कियामत दी अलामतां दे विच अलामत ने कि जिस वक्त तुसा अपने मुहाफिज दे कोलों खौफ ज़दा थी वंजो, यानी मुहाफिज तो थानू खतरा हो गया। मुहाफिज किसनू आदन? हुक्मरान नू आदन। उस तो साड़ी हिफाजत करनी है या सानू उसे तू खतरा है, जान का भी तो ईमान का भी। फरमाया एक तो दूजा आपने फरमाया कि कियामत के नज़दीक आके दो शैया उठ वैसने, दो शैया थातू लगी वैसे। आप दे कोल पूछा गया जी केड़ी? आपने फरमाया एक सेहत बई फुरसत, ये दो चीज़ा चलिया वैसे। आज उन्हें कर देख के नो सेहत ते फुरसत। जेड़े बंदे को पुछो कह बंदा क्या है, मैं कहें शहज कहें मारजिच मुबतला कोई आदे कहें कोई बच्चन तो गिन के थे आखिर तक, सगीर कबीर वड्डे छोटे शबाब जवानी वगैरह इत कहूलत उम्र रस इतने हैं सारे क्या जी, कहें ना कहें मसले दे विच परेशान जी। ते दूजा फुरसत, फुरसत माने क्या जी, यानी बंदा फारे को नहीं फरागत उठ वे सी, हूँ बंदा आंदा है तो पिछू आंदे जी फोन जी जल्दी पहुँचो जी, बस जी मेरी हाजिरी हो गई जी, मैं पिछा जी मैं पिछा जी मैं पिछा। पहले जमाने दे विच बंदे कोई कहंदे कोल वेंदे हन, कोई रात रहंदे हन, कोई हाल हवाल बनेंदे हन, भी नहीं तो डोपरा तो जरूर बनेंदे हन। हुण ओ तो गल रहमण वाली तो है ही कोई ना, बारह घंटा दे विच मुल्क दे जेड़े मर्जी आवने कोने तू पहाड़ की चोटी तो असा हाथ ला के वल सकदे, वला घर राती वला वापस। तो हजूर ने फरमाया उठ वैसी फुरसत थू फरागत कोई ना हो सी। हुण एक बंदा भी होवे तो मसरूफ हो भी है, अगे चलो दो त्राए चार बंदे होवे तो वत मसरूफ होवे जहन मनेंदे, हूँ एको बंद हो तो वाती मसरूफ है, बैठे लुगा तो बंदा वाती मसरूफ है। अंदर कमरे के पांच बंदे होवन तो सन्नाटा छाया हुआ है, बहर आला बंदा आते भी कमरा बाद वेला पे, जल्द कमरे का दरवाजा खोल के देते हैं तो पांच बंदे बैठे, हर बंदा अपने क्या जी तरतीब में लगे हुए जी, अपने मोबाइल लगे हुए। तो मालूम है हजूर का फरमान ऐन सच्चा साबित हो भी आप सादिक भी हैं तो मसदूक भी हैं। सादिक वो होंगे जिसके अकवाल अफाल सच्चे होवन, मसदूक वो होंगे अकवाल के अफाल सच्चे होवन, सादिक वो होंगे कि जेड़ा पिछला जमाना गुजर गया है उसके मुताबिक सच बोले, तो मसदूक वो होंगे कि जेड़ा जिवें आख देवे अल्लाह ताला तकदीर नूं उदाई फेर के सच साबित कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फितने करना शुरू थे, ये फितना ये फिरका वारियत इदी ज्यादा उम्र कोई नहीं, पिछा लगे वो सौ साल दो सौ साल त्रै सौ साल तू पहले देखो एक कोने ने फिरके दी उसने कोई अजे मसायल को दे त्रा चलो पांच सौ साल करो चलो पांच सौ साल तू पहले ये तनाजात कोई ना हन, ये फिरका वारियत कोई नहीं, ये मजहबी मुनाफरत कोई नहीं, पांच सौ साल तू पहले चलो अच्छा पांच सौ साल तू और दिया किताबों के हवाले अब क्या जी असा ना पैदे हो, पांच सौ साल दिया किताबा साइड ते जाके रख दे, तो पांच सौ साल तू पहले दी कहे किताब मिलाद शरीफ का सबूत मिल वे तो वत मनना पोसी भाई ये इख्तलाफ वाली गल नहीं बल्कि इतफाक वाली गल है, क्योंकि उसले रोले कोई ना। पांच सौ साल दी किताबा समझण वाली गल है, पांच सौ साल दी किताबा साइड ते रखो, इस चू हवाला नहीं देना। इस वास्ते हर बंदा आता मैं हक ते हाँ मैं सच ते हाँ, भाई तू हक ते क्यों है? मैं कुरान पढ़ता, मैं कुरान पढ़ता, कुरान पढ़ना अगर सिर्फ हक दी दलील और हकानियत दी अलामत हो या यजीद ही कुरान पढ़ता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन मैदान करबला तो बाद जे आप यजीद के दरबार पेश किया गया आई ना, ये गल समझाए यजीद के दरबार पेश किया गया आई तो उसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने आख्या भी उन्नी बंदे साढ़े घर के शहीद थी गए तो बहत्तर साढ़े साथी शहीद थी गए, इकानवे की कुल फिक्र बनती है, इकानवे बंदा शहीद थे यही आ ते सारा का मुजरम तू है, सारा का मुजरम तू है। हुण समझाए यजीद उठे एक आयत कुरान शरीफ की पढ़ के इस्तदलाल इस्तिंबात इस्तिशहाद अपना मुस्तमत और मुस्तकल उस अल्लाह के कुरान की आयत पढ़ के पेश की थे। उस वक्त है इमाम ज़ैनुल आबिदीन मैनु मुजरम ठहरा पे एक कुरान पढ़, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया के आया तू सा कह यजीद आ कह मां भरे मजमे जा के उसा कह कुरान आ दे मा असाबकुम मिन मुसीबतिन, अगर थवाडे उते कई मुसीबत आई तो थवाडे अमलों दी वजह तू आसी। हां हुन कुरान आ दे
अमलों की वजह तू मुसीबत आ सी, तू मैनू मुजरम ठहराई खड़ो, तो मेरा कहड़ा कसूर है थोड़े अमल ही नहीं आ रहा। ये यजीद आका कहनू इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम कुरतबी लिखते हाँ हूँ दसा यजीद ने अपना इस्तेदलाल किस तू साबित किया कुरान की आयत तू, यह जवाब के दिता इमाम ज़ैनुल आबिदीन के जी आयत तू मैडू तो फिट करें तो जवाब के वक्त कदा इंशाअल्लाह तुसा मुहर्रम याद किया तो मैं तफसीली जवाब दे समझाए सा। लेकिन इतना ताज थोन पता लग गया ना भाई अपना इस्तेदलाल बातिल पेश करने यजीद ही कुरान पढ़ता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन मुस्करा पाए उन्हें अगे तो मैं रोंदा वदाम ते ए तेरी मैं आयत सुन के मैं खिल आ गई है कि क्यों आ कि इस वास्ते भाई मक्खी सिखावे शाहीन नू परवाज दे तरीके, मक्खी शाहीन नू सिखावे परवाज दे तरीके, इन उड़ ते इन उड़ थक वैसे इन कर ते इन कर। ए यजीद तू मैनू कुरान दियां आयतां दे माने समझावना है जी शुरू कर चुका है, तेनू ये पता है भी कुरान कहंदे घर नाजिल थी है, ये पता ही है कुरान कहंदे घर नाजिल थी है। अलामा इकबाल आके मक्खी है जी शाहीन नू और उकाब नू परवाज दे तरीके सिखावे, झपटना पलटना पलट कर झपटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूं मैं के शाही बनाता नहीं आशियाना, आशियाना आदन घोंसले नू के शाहीन दी इतनी उच्ची परवाज है उसका आलड़े कोई नहीं बनाया, तो उसनू मक्खी आके इतनी ज्यादा परवाज न कर थक वैसे ये किन हो सकती है। बहर हाल मालूम किया भाई सिर्फ जेड़ा कुरान पढ़ने उसनू इंज ना आख करो कुरान पढ़ता है ये अदमे समाए मौता भावे लख पिया हकला मार ते मुर्दे नहीं सुनते, कुरान चाया पिया ला तुस्मे उल मौता नहीं नहीं आ कुरान दी आयता तू इस्तेदलाल न कर। आज ऐसा सुना है भाई जेड़ा सिर्फ कुरान पढ़े जिसका ताल्लुक सिर्फ कुरान नाल है वह हक ते नहीं, हक दे उते वह हो सी जिसका ताल्लुक कुरान नाल भी होवे ते साहिब कुरान नाल भी होवे, हक दे उते वह हो सी कि जिसका ताल्लुक रसूल नाल भी होवे ते आले रसूल नाल भी होवे, हक दे उते वह सी जिसका ताल्लुक खुदा नाल ही होवे ते मुस्तफा नाल भी होवे। तो मालूम किया भाई पहले ये रोले झगड़े कोई ना, बहरहाल 500 साल तो पहले दी हवाला कोई दलील कोई सबूत सन मिल गया तो वह ठीक है, वह तुसा मिलाद मनावना शुरू कर देवाए असा तकी मनेंदे हैं, तो जो अगर मिलाद का सबूत 500 साल तो पहले कह किताब जो असा न दे संगू तो वह असा छोड़ दे सो तुसा तो अगे छोड़ी बदे हो जी। तो मालूम किया भाई 500 साल तू पहले देखा तलाश करें कोई दलील हवाला सबूत है या नहीं। अलामा इब्ने जौज़ी ये 500 साल तू पहले दा मुहद्दिस है, इस कोल पूछा गया इसने किताब लिखी मौलिदुल उरूस घर बाए के इस किताब नहीं लिखी, काबे दे परनाले तले बाए के किताब लिखी है मौलिदुल उरूस, तो उस दे विच लिखता भी है ये 600 साल दा मुहद्दिस है अज दा नहीं, उस किताब दे विच नकल पिया कर दे जाला लेमान फारेहा बे मौलिदी हिजाबन वसितरा, जिसनु आज तू मिलादी महफिल दा नाम देंदे 600 साल तू पहले मुहद्दिस इब्ने जौज़ी गुजरे ओ इस महफिल नू सिर्फ महफिल ना यादा मजलिस ना यादा प्रोग्राम ना यादा मिलाद शरीफ दी बजम ना यादा, बल्कि ओ इब्ने जौज़ी जिहड़ी जा दे उते मिलाद दी महफिल होवे आ आदाई के इत्थे पर्दा मुनाकिद थींदा पिया है, इत्थे हिजाब मुनाकिद थींदा पिया है, इत्थे रुकावट शुरू है महफिल नू हिजाब ते पर्दा आदा आई कह उस कोल पुछे ये महफिल नहीं आता पर्दा क्यों आता है, उसने आका हिजाब मिन नारे वसितरा, किसनू तू मिला दी महफिल आदे मैं उसनू पर्दा आदा के क्यों आके पर्दा किवें आके ए महफिल मिलाद सिर्फ महफिल मिलाद नहीं आ बल्कि मनावण वाले दे दरमियान और दोजख दे दरमियान बहुत बड़ी रुकावट ते हिजाब ते पर्दा। मालूम थिया ये 500 साल तू पहले दा हवाला ही
फरमाया गया अखीत इबने जोदी की गल है अल्लाह के नबी की गल आ हजरत अबू दरदा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सहाबी है ते आमिर अंसारी दे घर दे करीबियों गुजरा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पता कर अंदरू आवाज पई आंदी है अत्तनवीर फी मौलिदिल बशीर दी हदीस है क्यों आवाजा पई आंदियां हजरत अबू दरदा ने दस्तक दी है आमिर अंसारी बाहर आया या रसूल अल्लाह आज थोड़े विका विलादत ही या रसूल अल्लाह थोड़ी विलादत वाकियात अशीरे आला नू कबीले आला नू खानदान आला नू औलाद नू अमजाद नू अहबाब नू रिश्तेदारा नू जमा करके थोड़ी विलादत दे वाकियात सुना रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना नहीं किया नबी अमर बिल मारूफ ते नहीं अनिल मुनकर वास्ते आंदा कोई मसला गलत देके ते हुजूर ने फरमाया मन रा अबू दाऊद की हदीस है मन रा बिलकुम मुनकरन फल युगैर बियदही व इल्लम यस्तति फल युगैर बिलसानही कोई गलत काम देख तो उसनु मना जरूर कर। हुजूर ने फरमाया तुसा मना कराए ते आप अल्लाह दा नबी किएं मना न करे सी अगर गलत हो गया मना नहीं कीता बल्कि मुजदा जां फिजा खुशखबरी दा परवाना जारी कर दे फरमाया डर नहीं तू जड़ा काम करेंदा पिया चंगा करेंदा पिया इन अल्लाह फतहा लग अबवा पर रहमत वल मला तो कुल्लु हुम यस्तगफिरू ये जमीन दे उते तू मिलाद पिया मनाने अल्लाह दे फरिश्ते आसमान दे उते तेरी कामयाबी दियां दुआवां दे विच मशहूर ये मेरे आस्ते सिर्फ हुक्म मुख्तस आमिर अंसारी ने अर्ज की थी या रसूल अल्लाह ये सिर्फ मेरे आस्ते हुक्म है आपने फरमाया नहीं है जर्नल कानूनी या मन फाल फिल का यहिल बिहालक ये हुन हदीस का इशारा समझे आपने फरमाया तेरे आस्ते नहीं के तैने मिलाद इत्थे मनाया ते उत्थे रहमत दे दरवाजे खुल गए फरिश्ता दियां दुआवां जारी हो गई तेरे आस्ते सिर्फ नहीं मन फाल फिल का यहिल बिहालक जटा भी जमीन दे उते इंज थींदा रासी आसमान दे उते उंज थींदा रासी इंज ते उंज दा माना केवे जमीन ते महफिल मिलाद मनी दी रासी आसमान दे उते अल्लाह दे फरिश्ते उस वास्ते दुआवां करदे रासी। इस वास्ते पीर नसीरुद्दीन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया आई के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आमद दी खुशी सिर्फ असां तां नहीं करदे बल्कि पूरे दा पूरा जहान महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उत्ते खुशियां करके होया खड़ोते कुर्बान तो के फरमाया फरमाया के एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है एक कहनू कहनू मुशरिक बीती आग से पूरे दा पूरा जमाना कुर्बान होया खड़ो।